एसी की सबसे विश्वसनीय दुकान तबरेज ऑटो कार एसी रिपेयरिंग शॉप भुईफोड़ के समीप बाईपास रोड पर अवस्थित इस दुकान में किसी भी तरह की वाहन एसी की मरम्मत और सर्विस की जाती है। उचित दाम और परफेक्ट काम के लिए यहाँ आएं और गर्मी के मौसम में एसी का मज़ा उठाएं। यहाँ हर तरह के एसी की मरम्मत की जाती है। तबरेज ऑटो कार एसी रिपेयरिंग शॉप, जहाँ हर एसी का हल है। आपकी कार हमारी देखभाल। हमारा शॉप का नाम तबरेज ऑटो है। कहाँ पर है ये? गोल बिल्डिंग मोड़, बालाजी पेट्रोल पंप नियर। दुकान का चर्चा शहर में बहुत ज्यादा है जी, कितने दिनों में आप लोग को डिलीवर कर देते हैं बना करके? बहुत एसी जो खराब आता है, गर्मी का दिन भी आ गया है तो काम जिस तरह का हो, घंटा 2 घंटा 5 घंटा दिन भर का भी काम है, लेकिन काम साफ सुथरा करना है, फ्रेश करना है, विश्वासजनक काम करना है, गलत काम नहीं करना है। लेकिन जो दूसरों का कहना है कि बहुत रेट लगता है, ऐसा है कुछ क्या? नहीं, रेट सामान पे डिपेंड करता है। कुछ लोग जो है काम करते हैं कि देसी सामान लगा रहे हैं। यहाँ पे देसी का कोई मामला नहीं, जो लगना है रीजनेबल लगना है। कस्टमर बैठ के कराए या ना कराए, जो काम गाड़ी में आएगा वही होगा।